नमस्कार दोस्तों, लाइफ क्योर चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं। आज का टॉपिक है एलर्जी, संक्रमण, बैक्टीरिया, इनसे कैसे बचाव किया जाए। दोस्तों, लेकिन अगर उससे पहले अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सब्सक्रिप्शन एकदम फ्री है। तो आइए चलिए बात करते हैं बैक्टीरिया की। दोस्तों, जब मौसम बदलता है तो अक्सर एलर्जी, जुकाम जैसी परेशानी शुरू हो जाती है। इसी में एंटीबायोटिक्स एक हद तक संक्रमण से लड़ने और बैक्टीरिया को शरीर पर हमला करने से रोकते हैं। मगर इन परंपरागत एंटीबायोटिक्स से शरीर पर होने वाले दुष्प्रभाव भी एक चिंता का विषय है। लेकिन एक अच्छी खबर ये है कि पेनिसिलिन से 10 गुना बेहतर एंटीबायोटिक आपकी रसोई में ही मौजूद है, और वो भी बिना किसी दुष्प्रभाव के। दोस्तों, इस एंटीबायोटिक की खासियत यह है कि इसमें इस्तेमाल होने वाले पदार्थ जो 100% प्राकृतिक हैं। इसके लिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये कुदरती तरीके से बना एंटीबायोटिक बिल्कुल सुरक्षित है। ये औषधि सांस से जुड़ी समस्याओं जैसे खांसी, दमा, गले में खराश, सर्दी और सांस लेने में तकलीफ होना के लिए बेहद लाभकारी है। ये क्रोनिक ब्रोंकाइटिस से भी राहत दिलाती है और बनाने में बहुत ही आसान है। दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें कौन कौन सा सामान चाहिए, इसको बनाना कैसे है और उसको सेवन कैसे करना है। दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए एक चम्मच लहसुन का रस, आधा गिलास पानी, शहद और सेब का सिरका। दोस्तों, पहले आपने आधा कप पानी लेना है। उसमें आपने जो 1 चम्मच शहद, उसका लहसुन का रस निकाला है, वो इसमें आपने डाल देना है। अब इसमें दोस्तों 4 से 5 चम्मच शहद डालना है। क्योंकि दोस्तों शहद शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें सभी गुण जितने भी हैं फ़ायदे वाले होते हैं। अब आपने दोस्तों लगभग 1/4 हिस्सा, 1 कप का या 1 गिलास का 1/4 हिस्सा, छोटे गिलास का सिरका, लगभग इतना दोस्तों आपने इसमें मिक्स कर देना है। अब इसको एक बार आपने चम्मच से हिलाना है। उसके बाद दोस्तों इसको मिक्सी के एक जार में डाल देना है। दोस्तों, मिक्सी के जार में डाल, मिक्सी पर जाकर आपने इसको अच्छी तरह से अब मिक्स करना है। दोस्तों, जब ये मिक्सी में अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आपने इसको ऐसे गिलास में डाल लेना है। तो दोस्तों, आपका ये सिर्फ तैयार है। अब आपने इसको इस्तेमाल कैसे करना है। दोस्तों, अगर आप पहले इसको इस मिश्रण को जब आपने गिलास में निकाल लिया है तो रात भर के लिए ऐसे ही पड़े रहने देना इसको। अगले दिन मिश्रण को अच्छे से हिलाएं और किसी ठंडी और अंधेरी जगह पर रख दें जहां सूरज की सीधे किरणें ना पड़ सकें। उसके बाद दोस्तों अगले दिन आपने इसको यूज करना है। तो अगर इस्तेमाल कैसे करना है, अगर आप बीमार हैं तो हर 2 घंटे बाद 1 चम्मच इस मिश्रण का आपने लेना है दोस्तों। और अगर आप सही सलामत हैं, ठीक हैं, आपको कोई रोग नहीं है, फिर भी आप 1 चम्मच रोज़ाना इसका ले सकते हैं, क्योंकि यह प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने और बीमारियों से बचने और बीमारियों से लड़ने के लिए ताकत प्रदान करता है दोस्तों। तो दोस्तों, देखा कितना आसान है नुस्खा। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करना, कमेंट करना और शेयर ज़रूर करना, ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें।
दोस्तों, और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। अपने दोस्त को अब इजाज़त दीजिए, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्तों नई औषधि के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।